हेलो फ्रेंड्स, मैं विनोद कुमार मौर्य आज आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आ गया हूँ। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप ओप्पो A52 में रिंगटोन सेटिंग कैसे करें। फ्रेंड्स, जैसे आपको अपने फ़ोन की या फिर अपने डाउनलोड की हुई रिंगटोन को सेट करना है, अपनी फाइल्स के रिंगटोन को सेट करना होता है अपने फ़ोन में, तो मैं आपको बताऊँ आप उस सेटिंग को कैसे और सेटिंग को कहाँ से करेंगे प्रॉपर वे में बताऊँगा। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहिए। इस वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं करना है। फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का अपडेट मिले आपको सबसे पहले। और हमारी इस वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, जिससे मोटिवेशन मिल सके। और फ्रेंड्स, अगर आपको सेटिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम तो आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी विनोद कुमार मौर्य 43 पे मुझे फॉलो करना ना भूलिएगा। मैं इंस्टाग्राम आईडी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, सबसे पहले फ्रेंड आपको सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज इंटरफेस होगा। आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज इंटरफेस होगा। आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा रिंगटोन का, आपको रिंगटोन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज इंटरफेस होगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको परमिशन रिक्वेस्ट आएगी, आपको रिक्वेस्ट को अलाउ कर देना है। रिक्वेस्ट अलाउ करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ऊपर ऑप्शन दिख रहा होगा कस्टम के नीचे सेलेक्ट फ्रॉम फाइल्स का। सो फ्रेंड्स, यहाँ से आप अपनी डाउनलोड की हुई रिंगटोन या फिर अपने फाइल्स रिंगटोन को सेट कर सकते हैं रिंगटोन के लिए। सो फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको इसको अलाउ कर देता हूँ। इसको अलाउ करने के बाद फ्रेंड्स आपको सेलेक्ट फ्रॉम फाइल्स पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक रिक्वेस्ट और आएगी, आपको इसको भी अलाउ कर देना है। इसको अलाउ करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपकी सारी रिंगटोन आ जाएंगी जो आपने अपने फ़ोन में डाउनलोड कर रखी है और फाइल्स की रिंगटोन आ जाएंगी। सो फ्रेंड्स, यहाँ से आप अपनी रिंगटोन को सेट कर सकते हैं फाइल्स की रिंगटोन को। जैसे मैंने इस पर क्लिक कर दिया। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपकी अब आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट हो चुकी है फाइल्स की रिंगटोन। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने फाइल्स की रिंगटोन को सेट कर सकते हैं और डाउनलोड की हुई रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। मैं आपको बताऊँ फ़ोन की रिंगटोन को आप कैसे सेट करेंगे। सो फ्रेंड्स, आपको बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पे आपकी सारी फ़ोन्स की रिंगटोन दे रखी है। सो फ्रेंड्स, यहाँ से आप अपने फ़ोन की रिंगटोन को भी सेट कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स आपको फ़ोन की रिंगटोन को सेट करना है तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर दिया फ्रेंड्स, अब मैंने मेरी ये फ़ोन की रिंगटोन सेट हो चुकी है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने फ़ोन की रिंगटोन भी सेट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया कि आप ओप्पो A52 में फ़ोन की रिंगटोन को कैसे सेट कर सकते हैं, अपनी मनपसंद रिंगटोन को कैसे सेट कर सकते हैं। इस वीडियो के लिए एक लाइक बनता है। और फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको ओप्पो A52 से रिलेटेड और वीडियोस देखनी है तो मैंने उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए V.K.M टेक्निकल चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा, थैंक यू।